बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। मैं हूँ मोहम्मद शहजाद। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एच कंक्रीट। हाज़िर हूँ एक नई वीडियो से। दिखाएंगे आपको टफ टाइल कैसे लगती है। ये गुटका है 4x8 का, ये लगवा रहे हैं माशाल्लाह। ये सामने लगाने से क्या करना पहले ज़रूरी है। अगर जगह आपकी नरम हो तो उसमें 6 इंची 7 सेंटीमीटर निकाल के रेत लगवाएँ। उसके बाद कंप्रेसर करवा के अगर आपने सीमेंट लगवाना हो तो सीमेंट लगवाएँ। अगर आपने रेत लगवानी हो तो उसको रेत से लगवा सकते हैं। पीछे हम भी है।